बारिश आते ही कानपुर की सड़कों पर जलभराव और जाम की समस्या फिर सामने आ गई है। इसी मुद्दे को लेकर भाजपा विधायक ने नगर विकास मंत्री A.K. शर्मा को ज्ञापन सौंपकर अस्थायी समाधान की मांग की है। विधायक के मुताबिक कुछ घंटे की बारिश के बाद ही शहर के कई इलाकों में 8 से 10 घंटे तक पानी भरा रहता है। इससे आम लोगों के साथ मरीजों और एम्बुलेंस को भी परेशानी का सामना करना पड़ता है। लंबे जाम के कारण पैदल चलने से लेकर दोपहिया, रिक्शा और सार्वजनिक परिवहन तक प्रभावित हो जाते हैं। अब सवाल है, कानपुर को हर बारिश में जलभराव से कब मिलेगी स्थायी राहत?